Shaad Ali on stage. Thank you very much. Hello, sir. How are you today? Great. So before we check out the trailer, can we please ask you a little brief about the journey of Soorma, about writing and directing Soorma? It's just one word. It's a tough journey. Okay. Right. All of you also. So we check out the trailer first and then we ask for the questions to Shaad Ali and the entire cast. Thank you so much, sir. Can we please get the trailer of Soorma on the screen and can we get this up down as well? Thank you. I would like to know that some stories are true. It just makes us aware that boss, nothing is impossible, you know. So can I please also call upon the writer and director of Shaad, of this film, Soorma, Shaad Ali. Can you please come on stage? Thank you. It's exactly what it is written on your t-shirt. It's a masterpiece. It is going to be a masterpiece. No fingers crossed, I know it. It's believable. It's just what you see on that trailer for about 2.5 minutes. Either way, I just want to ask you, Shaad sir, ki matlab filmon ke saath kafi samay se aap jude hue hain, lekin is film ko leke, why Soorma? What inspired you? What was your experience like? Both the man, Sandeep, and the story, his story inspired all of us to make it. And it started with being embarrassed and ashamed that to not know this man's story before we got into it. And that's the reason we made the film. And what was your experience like? Was it goosebumpy all day? Was it stressful? Was it traumatic? Was it... It was not traumatic. It was a very delightful experience and a very... very enriching experience to work with the people we work with and the story that we were trying to tell. Right. After Shaad Ali, can I please call upon the man in and as Soorma, Diljit Dosanjh. Can we please clap for him? Thank you very much. Before I start falling in love with this man all over again because he's so amazing and earnest and beautiful. Diljit ji, kaise ji? Badhiya. Soorma, aisa lagta hi nahi ki aap aur Sandeep Singh mein koi antar hai. Aap bilkul dhal chuke hain us character mein. Aapki journey ke bare mein, as Soorma, as Sandeep Singh, aap thoda sa agar bata sakte hain. Hello guys, namaste sabko. Aur Soorma ka trailer abhi aapne dekha. Ye film jab pehle mujhe offer hui thi to मुझे लगा कि शायद मैं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैंने कभी कोई हॉकी मैंने कोई भी स्पोर्ट्स खेले नहीं कभी लाइफ में लेकिन स्नेहा मैम और शाद सर उन्होंने मुझे एग्री किया और जब मैंने स्टोरी सुनी संदीपा जी की इज अ लिविंग लेजेंड वो हमारे साथ ही है प्लीज संदीपा जी आप स्टेज पर आ जाएं एक्चुअली ही इज द हीरो जो आज की फिल्म के संदीपा जी मैंने बहुत सुना है लिविंग लेजेंड के बारे में एक्चुअली सूरमा एक्चुअली संदीप बाजी सूरमा है ऐसी सिचुएशन अगर किसी की लाइफ में आ जाए तो शायद ही कोई कमबैक कर पाएगा तो मेरी लाइफ में मैंने पहला ऐसा इंसान देखा है जिसने ऐसा कमबैक किया मैं चाहता हूं कि मैं नहीं आज संदीप बाजी खुद ही बोले थैंक यू दिलजीत भाजी शाद सर एन पी सर स्नेहा मैम चित्रांगदा मैम दीपक सिंह भाजी एंटायर सोनी टीम entire production मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ शंकर एहसान लोय टीम म्यूजिक गुलजार साहब बिकॉज मेरे को खुद पे बिलीव नहीं था कि मेरी इतनी अच्छी स्टोरी बन पाएगी आई नो मैंने लाइफ में बहुत हार्ड वर्क किया है मेरे ब्रदर विक्रमजीत सिंह उन्होंने बिगनिंग में मेरा बहुत साथ दिया लाइक अ ब्लिंकर एक घोड़े का होता है ना कि आँख के सामने लगा के रखना एक ही रास्ता दिखाना गोल बस वही गोल है उसी को अचीव करना है लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जैसे मेरा स्पोर्ट्स कैरियर ख़त्म हुआ दीपक पाजी और चित्रांगदा मैम कहते कि हम आपकी स्टोरी को बड़े स्क्रीन पर लेकर आएंगे वो स्क्रीन आज आपके सामने दिख रही है एक ही वर्ड था चित्रांगदा मैम का कि संदीप वेट करो पूरी दुनिया को मैं ये कहानी दिखाऊंगी उसके बाद
स्नेहा मैम, एनपी सर, प्रांजल भाई, इन लोगों ने कहा कि ये अब तुम्हारी कहानी है, अब ये हमारी कहानी है, हम इसको पूरी दुनिया को दिखाएंगे, वेट करो। इंजन तैयार था, रेडन ट्रेन बिल्कुल रेडी थी, लेकिन विदाउट इंजन मतलब कहते हैं कि ट्रेन चलती नहीं है। शाद सर आए इंजन के रूप में, शाद सर ने आते ही कहा कि संदीप मैं भी एक हॉकी खिलाड़ी रहा हूँ, तब तक मुझे शाद सर के बारे, बिकॉज मैं बॉलीवुड को मूवीज देखता हूँ, मुझे थोड़ा कम हिस्ट्री का पता है लेकिन मूवीज देखता हूँ मैं, आई लव म्यूजिक आई लव मूवीज। तो शाद सर कहते कि हॉकी प्लेयर हूँ मैं, हॉकी की फीलिंग समझता हूँ, मेरे पे बिलीव रख, भरोसा रख, और आज आपके सामने है। दिलजीत पाजी, तापसी मैम, अंगद पाजी, इससे अच्छी कास्टिंग नहीं हो सकती। अब जो आपने कह दिया है संदीप सिंह के लिए, सबसे पहले तालियां, दैट इज हियर, ही इज अमंगस्ट अस। एंड कैन आई प्लीज कॉल अपॉन तापसी, पन्नु एंड अंगद बेदी ऑन स्टेज। ट्रेनिंग दैट यू सेड नो, मुझसे शायद ये थोड़ा टफ है, मैं कल आऊंगी। नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं बोला था मैंने, कोच सर ऐसा तो नहीं बोलता मैंने, मैं कल आऊंगी। एक्चुअली बहुत टाइम से ये था कि स्पोर्ट्स फिल्म करनी है, एक स्पोर्ट्स प्लेयर को मैं एक्चुअली मैं एक रियल हीरो मानती हूँ, तो मेरे लिए एक तरह का वो था कि गोल पॉइंट कि मेरे को एक स्पोर्ट्स प्लेयर प्ले करना है। अब संदीप सिंह तो नहीं हो सकती मैं, नॉट इन दिस लाइफ बिकॉज़ आई एम अ वुमन, नॉट इन दिस लाइफ। सो या सो बट इट वॉज सच एन ऑनर टू बी एसोसिएटेड विद दिस फिल्म, स्पेशली क्योंकि ट्रू स्टोरी थी, और एक तरह का ना गिल्ट था कि स्पोर्ट्स एंथुजियास्ट हूँ मैं, बहुत फॉलो करती हूँ हर तरह के स्पोर्ट्स, बट एक तरह का गिल्ट था कि ये स्टोरी क्यों नहीं पता थी मुझे। इनफैक्ट हमारे खुद की कंट्री की, हमारे एक्स कैप्टन की, माई फादर यूज टू प्ले हॉकी एट नेशनल लेवल, बट नहीं पता थी मुझे ये स्टोरी, तो वो बहुत बहुत गंदा वाला गिल्ट था जो कि आई वॉन्टेड टू गेट रिड ऑफ इट बाई इन अ वे बाई डूइंग दिस फिल्म एंड मेकिंग श्योर दैट दिस स्टोरी रीचेज लाइक द एंटायर वर्ल्ड, नॉट जस्ट इंडिया। सो या उसकी वजह से ये करना ही था। गुड जॉब, गुड जॉब, दैट इज तापसी पन्नू ऑफ कोर्स। Angad Bedi, first of all, congratulations on your shaadi. Shukriya. Second of all, congratulations on being a part of this film and being a part of Sandeep Singh's, you know, playing a part of his older brother. Jo ki zyada, I think it's a little more tough, na? Jo main character na ho ke main character ka main support system hai. So, kitna emotional rahi, kitni emotional journey thi aapke liye? First of all, it's a huge honor to be part of this film. Because as you've seen in the trailer, the journey of Sandeep Singh is beautiful, it's emotional, bahut highs hain, kafi lows hain, that's what makes a story. And I feel, when I got a call from Shahad bhai, he said ki ye tujhe film karni hai, for me, I live for sport, and I feel that sports people hamare desh ke asli heroes hain, inki life mein koi retake nahi hota. So when I heard the story, जो विक्रमजीत के सैक्रिफाइसेस रहे हैं, वो सैक्रिफाइसेस की वजह से संदीप बना है। सो फॉर मी आई रियली एंजॉय दैट ग्राफ, फर्स्टली। सेकंड इज आई हैव सीन संदीप सिंह, मैं भी जब बहुत छोटा था तो ये नेशनल स्टेडियम में दिल्ली में प्रैक्टिस करते थे। How interesting is that? तो ये हॉकी खेलते थे और मैं क्रिकेट खेलता, तो हु न्यू दैट यू नो वन डे वी बी स्टैंडिंग ऑन दिस प्लेटफॉर्म, आई विल बी डूइंग अ फिल्म व्हिच इज बेस्ड ऑन हिज लाइफ, एंड ऑल्सो फॉर मी to work with my hero, Diljit Dosanjh. He's like a brother to me, but I followed his graph, bhale Punjabi mein ho, Hindi mein ho, unka music. Mera inse bahut khas laga. Aur Tapsee, Tapsee ke saath humne ek film kari hai, Pink. Ab yahan par hum wapas aaye hain. Porter ki jagah hockey hai. Haan, Porter ki jagah hockey hai. Lekin mujhe nahi padhti. Padhti rahi hai, thank you. Padhti rahi, padhti rahi. So, yes, from Rajveer and Meenal, we've come to Vikramjeet and Preet. So, बहुत ही अलग ग्राफ है, बहुत ही अलग जर्नी है, बट जस्ट टू बी हियर, टू बी पार्ट ऑफ दिस फिल्म, टू बी सपोर्टेड बाय स्नेहा मैम, व्हेन माय जर्नी बिगैन इन द फिल्म इंडस्ट्री, शी वाज वेरी इंस्ट्रूमेंटल इन गेटिंग मी हियर, बिकॉज ऑफ हर आई एम हियर एंड आई एम ऑलवेज गोइंग टू बी ग्रेटफुल फॉर दैट। थैंक
so that it's just, yeah, easy. If there are lesser seats, then... It feels surreal to be here. I'm sorry I'm having a fan moment, but I'll still continue with my job because it's my profession. Gulzar sir, बहुत बड़ी fan हूँ. आपका जो association रहा है शाद सर के साथ में काफी incredible रहा है. आप दोनों के association की वजह से हमें ऐसी music मिली है जो हम बारिशों में भी चलाते हैं, romantic moments के लिए भी चलाते हैं, emotional होने के लिए भी चलाते हैं. So ये जो association है, thanks to this association, we have incredible music. तो आप क्या कहना चाहेंगे सूरमा के music के lyrics के बारे में सर? जी म्यूजिक के बारे में तो बाद में बात करेंगे. पहले जिन लोगों ने ये मिरेकल किया है मैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ सबको और संदीप जी को इन्होंने ये जिंदगी का एक करिश्मा है, जिंदगी का एक मौजा है, जिंदगी का एक मिरेकल है जो पैदा किया उन्होंने. कहानी तो उसके बाद में नहीं, ऐसा पहले तो हकीकत थी. अब उसके बाद उसे ड्रामेटाइज करके जो शाद ने काम किया है वो शाद पे, जब शाद साहब ने मुझे कहानी सुनाई थी मुझे लगा कि मैं कह ये असल कहानी सुन के तो जी भरा है. तुम्हारी स्क्रिप्ट बाद में पढ़ूंगा लेकिन जो असल कहानी सुनाई उन्होंने उसी वही सुन के जी भरा है. काम मुश्किल है लेकिन तुम सारे ही मुश्किल काम करते करते आए हो, कर लोगे ये भी कर लोगे लेकिन पता नहीं पहुंची जरूर होगी. मैंने मुबारक बात उस वक्त संदीप जी के लिए भेजी थी वो था. और फिर कुछ नाम में तब्दीली हुई या फाइनली नाम सूरमा करार पाया और आज यहाँ आके लगता है कि सूरमा एक नहीं, सूरमा बनाने वाले बहुत से सूरमा हैं जो इस सर में शामिल हैं. सब कई सूरमा उनमें मेरे एक करीबी सूरमा वो शंकर जी हैं और ये त्रिमूर्ति है शंकर एहसान लॉय, ये खूबसूरत त्रिमूर्ति जिन्होंने इस तरह का म्यूजिक दिया. मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि इनके साथ, एक तो खुशकिस्मती मेरी कि मैं शाद के साथ मुसलसल हर फिल्म में काम कर रहा हूँ और सीख रहा हूँ. ये भी इस जनर सीख रहा हूँ इस लिहाज से कि इस जनरेशन की जबान जो सिनेमैटिक लैंग्वेज जिसे आप कहते हैं वो कैसे तब्दील हो रही है और कैसे फ्रेश हो रही है, कैसे ताज़ा हो रही है और उसकी स्पॉन्टेनिटी वो वाकई जिंदा रखती है. और उसमें ये त्रिमूर्ति वाले मिले हैं मुझे जो हिलते हैं तो उसमें से मेलोडी पैदा हो जाती है. इसके गाने जो लिखने का एक्सपीरियंस है उसके जिम्मेवार दो लोग हैं, एक तो ये त्रिमूर्ति वाले हैं और दूसरे शाद साहब हैं जो स्क्रिप्ट का सीन लेके कैरेक्टर के डायलॉग लेकर और वो सारा का सारा मुझे सुना देते हैं. अब कहते हैं इसमें से गाना बनाओ, यानी पूरे सीन सुना के मुझे और पूरे वाक्यात बता के ये नहीं बताते कि गाने में क्या कहना भाई, तो कहते नहीं ये पूरा है ना, बताया ना आपको ये पूरा सीक्वेंस बताया, अब इस पर गाना बना दीजिए. मैं कौन है कही ट्यून बनाए तो फिर मैं इसमें लफ्ज़ भरता रहूँगा. और ये सही है कि इंस्पिरेशन इन तमाम गानों में स्पोर्ट्स की थी. स्पोर्ट्स अपने आप में बहुत बड़ा बहुत बड़ी बात है और मुबारकबाद आप सबको कि स्पोर्ट्स पर स्पोर्ट्स के हीरो जो हैं उनको नुमाया किया आपने, उनको चमक दी है, उनको सामने किया है. वो कोई किसी किसी और बड़े मार्के से कम छोटे हीरो नहीं हैं जो स्पोर्ट्स के लोग हैं जो स्पोर्ट्स में कमाल कर रहे हैं. और मेरे लिए एक ही क्यू था इन गानों का कि हाँ बात गोल करते हुए कहिए तो हम भी गोल करें, तो ये करता रहा. जितने सारे शब्द निकल रहे हैं सर आपके मुंह से ऐसा लगता है कि सबके सब जीवित हो रहे हैं, सबके सब मतलब बिल्कुल कमिंग अलाइव. शंकर एहसान लॉय एवरीथिंग, इट इज इनक्रेडिबल द काइंड ऑफ म्यूजिक यू गिव ऑल ऑफ अस, चाहे वो किल दिल हो, झूमरा बटरूम हो,
you know, I will say, even if it's not a Shaad Ali film, Bhaag Milka Bhaag, for that matter. You know, it's very, very difficult for the audience to believe that there's a music director trio hai, jo aisa music bhi banate hai, jahan pe aap dance kar sakte ho, aur aisa bhi jahan pe aap itne inspire ho sakte hai in any situation of your life. How do you guys do it? I think it's just blessings, because, you know, I mean, we've, luckily three of us come from such diverse backgrounds that we can practically compose any kind of music, whether it be, you know, music for this kind of film, or you can give us a Chinese film to do, we can do that, you know, and try and make it a hit. But the real experience about creating music for film is the team that we work with. In this case, Shaad Ali, who's just been so fabulous to work with from the first day that we worked together. A lot of culinary experiences happened during working with him. He knows where to order the right keema pav from, you know, and stuff like that. In all that, you know, we don't eat paan normally, but we only start eating paan when we work with him. And I think he does the same thing. And working with Gulzar Saab is enlightening, you know, the least that I can say, you know, it's just a lovely experience. We've been lucky to work with him, what, one film after the other right now. And it's just, and that is what really does it. Each time that we work together, it's a different experience. We come with a clean slate, like, you know, like we said, people have no song banks. Our bank account puri khali hai. You know, we don't have any songs saved up, nothing. We just come up with ideas each time and according to the script. And that's how it turns out so fresh each time. And we hope that that continues for at least a few more years. Definitely. It definitely will. And it definitely should. Fingers crossed. Shankar, sir, is it challenging for you to keep, you know, creating such phenomenal numbers? Trying to do good work, any kind of film, it is challenging, because I think detailing is what makes it challenging. And you know, we've had this is the 22nd year of composing music in this industry. That just deserves a huge honor. So, and you know, when we look back, there are certain milestones that were there in our career. You know, there are important films. Films that when we look back, we really feel proud of. And I'm sure that, you know, first of all, thank you, Sandeep ji, for allowing them to make a film on this, on your life, because it's so important. And the fact that all of us are associated with a film like this, this is going to be a milestone in our careers when we look back and proudly say that, yes, we were associated with Soorma. So this is truly a blessing. And before I give the mic to Loy, all I can say is, with sir around, you know, we just feel blessed. We just feel that we are so, so lucky, and we thank God that we are in the same period where we can even meet him, interact with him, and talk to him. It's the biggest blessing. Thank you. Shankar sir, Loy sir, I have a quick question for you. Besides doing music, because you guys do it so amazingly well, do you play any sport at all? Are you interested in... Strange. Well, I kind of watch from time to time. I used to play football when I was much younger. My brother-in-law played hockey for India. Strangely, I must ask him whether he knows it, but I will at some point. But I want to say this, is that, you know, great story must be told. And this is such a powerful, motivating story. When you look at the graph of what this gentleman has been through, amazing. I mean, it's really amazing. I can't believe I'm seeing you in person. You know, it's unbelievable. Because, I mean, I can't imagine what you've gone through to, you know, and you're here. And that can only be the blessing from the man above, the divine, of course, to see you on that journey and put you on stage, you know, where you're absolutely normal. I mean, that's only the hand of the man on top. But having said that, yes, a great story. And we're fortunate to be part of telling that story in some way. So we're grateful for that. This is the art side of it. This is Shankar Ehsan Loy, Gulzar Saab, there's Shaad Ali, there's the cast, there's Sandeep Singh. Can we please call upon Mr. N.B. Singh, the MD and CEO of Sony Pictures Networks, and Ms. Neha Rajani, the head of Sony Pictures Networks Production, along with producer Chitrangada Singh and Deepak Singh, to come on stage, because if they are not there, we don't have the film. With a huge round of applause, thank you. We'll be right back.
please sit down again? Thank you. The first question is for Mr. NP Singh. Sony Pictures Networks is growing by the day. Growing by the day, matlab 31 channels, and there's a film studio under your leadership, there's one OTT platform. How do you do it? What do you eat? How does it happen? Please, please answer these questions. And what exactly is the future as far as you're concerned? Future, you can't predict the future, but I'm sure it will be as bright as the past and the present are. With you around, yeah, definitely. Definitely, yes. I've been part of this industry and part of the company that I work for and I love for the last 19 years, and it's been a fascinating journey. In the last few years, we've really grown from 11 channels to 31 today, and we are ready to launch our 32nd next month, which is Sony Marathi. It's our regional language channel, and I'm sure it will be as successful as the other offerings that we have. You haven't answered, what do you eat to become as amazing as you are? Samosa? Nice. Samosa. It doesn't show up, it doesn't. No, it doesn't. That's what I was wondering. Samosa khate to jaate kahan. Mr. Singh, the next question to Sneha ma'am. I definitely have to ask you as a studio head, why Soorma? I think it's been covered in the last 10-15 minutes, ample number of times. Shaad has mentioned it. Diljit Dosanjh has mentioned it. Tapsee has mentioned it. I think the overriding reason was guilt. Like Tapsee, I'm a sports fanatic when it comes to consuming it on TV and following it in the news. And when Chitrangada and Deepak Bhaji first came to us with this story, I'm not joking, the thought process in my head was, kitna jhoot bolte hain log. If this thing had happened, I would have known about it because I was so confident about my knowledge of sport. What then threw me off even further is that the story is only about 10-12 years old. It's not like it was in the 40s and the 50s. That convinced me they're lying even further. But there they were, the two of them, telling me the story, and I kept saying, can't be, can't be, can't be. Then I very slyly, whilst they were in front of me, Googled. And there is a one line, and it came up saying he was shot, and then he made a comeback. And I was just so distraught. And I remember I immediately went to NP, and I told the same thing to NP Singh, saying, sir, are you aware of Sandeep Singh? So he said, yes, I've met him once at some function. I said, are you aware that he was shot? So he said, Paskar, yaar, din mein bhi shuru hogi tu. So I said, I will not put you through the trauma I went through. Please Google it. And he did, and he said, I cannot believe this. I have met the man, and I had no clue. So to cut this very long story short, I think we immediately, at that very, very moment, said, we must make this film. Just to be a little fair to Sandeep, who I think we've been all very unfair with. So this is for you, Paji. Chitrangada ma'am, I have a question for you. Besides being the talented, fabulous actor, besides giving us the movies that you've given, this is your debut film as a producer. And how has it been, producer, to this incredible story everybody is, you know, raving about? Because thank God we've got the story now. You know, I think that's my reaction. Thank God I got to hear of this story. And my reaction was this, that, you know, I mean, in today's times, it's very difficult to come across a true, genuine comeback story. How many heroes have you really heard of, you know, which is not a product of media, which is not a product of all that exercise? I mean, this is a man who is, we don't know of. He's in some corner fighting his battles, being left alone by everyone, and then he makes a comeback. We need to make heroes out of people like this. So really, I mean, honestly, that was it. And I said, you know, we've got to do something. We have to make this movie. And I have been around sports, you know, all my life. So I know ki kitna mushkil hota hai sportsman ko har roz utkar apne upar believe karna, you know. Just every single day, the battle of that self-belief and the fact that you're written off. Aap yahan the aur ab aap yahan hain, and then you're alone. So I just had this feeling that, you know, that this story has to be told. And I can't thank Sneha, Pranjal, the whole creative team, NP sir here, enough to have the faith. And
you know, the absolute need to tell the story. So I'm very, very happy that we made this. And agar kuch kahe, humne kuch kisi bhi tarah se, like she said, if there can be any amount of fairness that we can bring to his life or to his story or what he's been through, I think this would do that job somewhere a little bit. I hope so. Yeah. So thank God for the creative restlessness that producers go through, which is why we get films like these. Deepak Singh ji, aap to Sandeep ji ko jante, you know, and aapne unhe is parde pe abhi dekha, matlab, of course, Diljit Dosanjh is playing Sandeep's character. So, aapke liye kitna inspirational raha ye pura safar? I was the first person who committed him that. और उसके बाद फिर पूरा कारवां बन गया। अब इट इज वी ऑल आर सूरमा से दिस इज वी हैव सीन द ट्रेलर पिक्चर 13 जुलाई को आ रही है प्लीज मार्क योर कैलेंडर्स यू हैव टू एब्सोल्युटली वॉच दिस फिल्म लेकिन आई स्पोकन इनफ दे हैव सेड व्हाटएवर दे हैड टू बट अगर यू हैव गॉट एनी अदर क्वेश्चन दैट यू वांट टू आस्क Q&A फॉर ऑल द मीडिया पर्सनालिटीज यस प्लीज विक्रम पाजी ऑन द स्टेज विक्रम प्लीज Sandeep Singh's older brother also joins us on the stage. So every person, media person out here, apna naam bataye, kahan se aap hain, and please ask the question. Feel free. Hello. Hi. Hello. Diljit ji, तापसी एंड अंगद मेरा सवाल आप तीनों से है आपके आपके राइट लेफ्ट सवाल ये है कि अगर क्विकली डिस्क्राइब करें अपनी सूरमा की जर्नी को तो आप तीनों कैसे कैसे कहना चाहेंगे क्या क्या कहना चाहेंगे सूरमा की जर्नी क्विकली बोलूं सिलेक्शन ट्रेनिंग शूटिंग नाउ प्रमोशन फिर रिलीज दिलजीत पम सोनी पिक्चर्स संदीप बाजी विक्रम बाजी एंड ट्रेलर संदीप सिंह दिलजीत दोसांझ तापसी पन्नू शाद अली विक्रम द रियल विक्रमजीत सिंह एंड अ स्मॉल पार्ट ऑफ दिस ब्यूटीफुल कैनवास संदीप साहब आपसे एक सवाल है मेरा इन दिनों काफी हर तरफ हलचल है कि हरियाणा के खिलाड़ियों को 1/3 अपना देना पड़ेगा पैसा सरकार के लिए और आप एक बेहतरीन खिलाड़ी हैं मैं जानना चाहूंगा आपकी क्या राय है देखो भाजी आई गेस यहाँ सूरमा की बात कर लें तो बेटर रहेगा Okay, so my question to you is... What's your name, darling? Where are you from? Russell Silva from Movie Fight. My question to you is, you'll be acting this year in Sai Durga Gangster and Bazaar, and now you are making a debut as a producer. So which is the more challenging aspect of the profession, the producer or the actress? You know, main actually soch rahi thi aaj subah ki shayad sabko, Tapsee, Diljit, sabko, I don't know, I think you've produced a film, right? Okay, you okay? आपने भी रिएक्शन देखा ना आई थिंक सबको एक फिल्म जरूर एक प्रोजेक्ट एक प्रोड्यूस करना चाहिए टू रियलाइज कि जो हम वैनिटी से निकल के जो सेट पे जाके वापस वैनिटी में जाके गाड़ी में बैठ के चले जाते हैं हाउ इजी एंड हाउ सिंपल दैट इज एक बार ही वैनिटी के आने से पहले आओ एंड वहां वेट करो आई थिंक दैट्स व्हेन यू रियलाइज जस्ट हाउ मच यू नीड टू बिलीव इन व्हाट यू आर डूइंग हाउ मच परसिवेरेंस मतलब आई डोंट थिंक मेरे लिए जितना भी मैंने थोड़ा काम किया है इससे ज़्यादा मेरे लिए कोई सिनेमा में लर्निंग हुई है एंड इट्स बीन एन अमेजिंग जर्नी इट्स बीन वी ऑल हैव बीन इन इट टुगेदर बट यू कांट इवन कम क्लोज टू दिस प्रोडक्शन मतलब ये कुछ और ही है एंड अंगद माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज टू यू स्ट्रेट अहेड my next question is to you is you're also the son of a legendary cricketer and since so many sports biopics are being made have you ever discussed it with your dad about a biopic on his life considering he was one of the
trio of the greatest spin legends of India? That answer to your question, I think my father would be best if he's asked to answer that question. But if given an opportunity here, I think yes, he's definitely a very interesting personality. Considering now it's jo daur chal raha hai, wo biopics ka zaroor hai, but it also has to come together where the story has to really appeal to not just you and me, but from an audience perspective as well. So I think it's too premature right now to talk about that. But right now, considering we're all part of this beautiful film, I think that through this film, if we can have eye open to other avenues or other recognized sports people, it'll be good. Hello, Shaad, connected sawal hai. कि जो बायोपिक का दौर है उस पर मिलन जी ने कहा था कि ये इतनी आया क्योंकि हमारे पास ओरिजिनल खूबसूरत कहानियां नहीं थी. आप इससे कि कितना ये ओरिजिनल खूबसूरत कहानी है? नहीं नहीं, लेकिन बायोपिक का दौर ही इसलिए आया क्योंकि हमारे पास अच्छी कहानियां नहीं थी, ये कहा था उन्होंने. उन्होंने उनसे डर्टी पिक्चर के बारे में पूछा गया था तो उन्होंने बोला था कि ये दौर ही इसलिए आया क्योंकि अच्छी कहानियां नहीं थी बॉलीवुड के. नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता, मैं ये इस बात को नहीं मानता हूँ. ये उनका नजरिया होगा, लेकिन अच्छी खूबसूरत कहानियां भी हैं, अच्छे बायोपिक्स भी हैं. और दूसरा सवाल ये कि आपने इसमें कितनी सिनेमेटिक लिबर्टी ली है, खासतौर पर तापसी और दिलजीत की लव स्टोरी पर? वो आपको फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा, उसके बाद आप ये सवाल पूछेंगे. संदीप जी, ऑन योर लेफ्ट, ऑन योर लेफ्ट. संदीप जी, सबसे पहले तो कांग्रेचुलेशन. एंड हम देख रहे हैं कि इन दिनों हमने, जैसा कि हमने ट्रेलर में भी देखा और रियल लाइफ में भी, आपके जब आप इंजर्ड हुए थे तब आपसे जानना चाहूंगा कि क्या कुछ चल रहा था आपके दिमाग में और तब क्या आपने सोचा था कि आप उठेंगे और इस तरह से इंडिया को जीत दिलाएंगे? देखिए, फ्यूचर तो किसी को भी नहीं पता होता, बट बेसिकली मेरे माइंड में एक ही चीज चलती थी कि ये व्हीलचेयर और ये बेड मेरे लिए नहीं बना है. बिकॉज वो मोमेंट्स, आई थिंक आपको ये मूवी देख के पता चलेंगे कि वो मोमेंट्स से आप फील कर सकेंगे मेरे अंदर क्या चलता था, क्योंकि वो वही समझ सकता है जो उस दौरान से, उस टाइम से गुजरा हो. बस एक ही चीज मेरे माइंड में आती थी, मेरे बड़े भाई साहब विक्रम पाजी एक ही बोलते थे मुझे कि तुझे खड़ा होना है, मैं खड़ा करके रहूंगा, सिर्फ मेरे पे बिलीव कर और अपने आप पे बिलीव कर. क्योंकि जब आप अपने आप पे बिलीव करोगे आप कुछ भी अचीव कर सकते हो, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है. सो मैंने अपने आप पे बिलीव किया और लाइफ में एक ही चीज़ थी कि जो चीज़ मेरे पास हासिल नहीं है स्पोर्ट्स में, मुझे वो हासिल करनी है, अपने देश के लिए खेलना है. बहुत सी ऑड मोमेंट्स को मैंने क्रॉस किया, बहुत से हर्डल को क्रॉस किया, तो जाकर मैं अपने पाँव पे खड़ा. दूसरा सवाल ये कि पिछले कुछ एक साल में ढेरों सारे स्पोर्ट्स पर्सन के ऊपर फिल्में आ रही हैं, आपने भी देखी होगी. आज हमने देखा एमएस धोनी के ऊपर आई थी, एंड अजहर के जी के ऊपर आई थी, एंड मिल्खा जी के ऊपर आई थी. आपने अगर देखी हो किसी की बायोपिक, किसी की फिल्म, और आपको अच्छी लगी है, अगर आप हमें बता सके तो? देखिए, सबकी लाइफ अलग अलग होती है, मुझे सारी बायोपिक्स अच्छी लगी हैं. हर डायरेक्टर ने अपने अपने एक लाइन पकड़कर, एक लहर पकड़कर बनाई है, तो मैं किसी को भी ये नहीं कहूँगा कि ये अच्छी है और ये बुरी है. हर किसी की लाइफ अलग होती है और उसको सिर्फ देखने का नजरिया होना चाहिए. संदीप जी, फिल्म में एक सीन है जिसमें आप व्हील चेयर पे दिखाया जा रहा है, तो उसमें कहा जा रहा है इतना खर्च क्यों किया जा रहा है, तो एक खिलाड़ी के साथ इस तरीके का जब बर्ताव होता है उसके बावजूद देश के लिए खेलने का जज्बा आप कैसे कायम रख पाते हो? देखिए, जब आपको पता चले कि आप के पास कोई और चारा नहीं है, आपको खेल के ही प्रूव कर सकते हो, आप बोलोगे तो कोई सुनाई नहीं देगा. उस समय मीडिया नहीं इतनी स्ट्रांग होती थी कि अगर आप मीडिया को बोलो तो वो आपको सामने से प्राइम मिनिस्टर के लिए, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए सामने दिखाएंगे ये खिलाड़ी है. और मैं उस लेवल का खिलाड़ी भी नहीं था, सचिन तेंदुलकर की तरह, मिल्खा सिंह की तरह. तो मेरे को एक लेवल अचीव करना था, तो वो एक ही रीज़न था कि मुझे खेलूंगा तभी पता चलेगा लोगों को. Here.
अंगद जी कॉन्ग्रेचुलेशन, प्रोड्यूसर बन चुकी हैं आप. हमारी फिल्म इंडस्ट्री में हम देखें कि जितने भी फीमेल एक्टर हैं बहुत ही कम प्रोड्यूसर हैं आफ्टर प्रियंका चोपड़ा एंड अनुष्का शर्मा के बाद अब आप. तो क्या फील करती हैं आप? आई थिंक बहुत अच्छा है, लेकिन कोई भी आकर कोई एक अच्छी कहानी कहे, किसी अच्छी कहानी को बैक करे, चाहे वो वुमेन सेंट्रिक है नहीं है, अब हम स्पोर्ट्स के ऊपर फिल्म बना रहे हैं, चाहे कितनी भी बायोपिक्स बनी हो, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं एक सच्ची कहानी अगर सही तरह से कही जाए एंड उसका कहीं ना कहीं कोई अच्छा असर पड़े, ऑफकोर्स एंटरटेन करे ऑडियंसिस को, आई थिंक दैट्स मोस्ट इम्पॉर्टेंट. एंड डेफिनेटली मोर पावर टू वुमेन. आई हैव वन सिटिंग राइट नेक्स्ट टू मी हियर, जिन्होंने मेरा हाथ पकड़ के रखा थ्रू आउट द होल जर्नी ऑफ मेकिंग दिस फिल्म. सो यहाँ पर भी हम दो हैं. सो आई थिंक इट्स अ ग्रेट ट्रेंड एंड वी शुड मेक इट स्ट्रॉन्गर एंड कीप गोइंग. दिलजीत, आपको कितनी मेहनत करनी पड़ी संदीप बनने के लिए? संदीप बाजी तो शायद कोई भी नहीं बन सकता हम में से, लेकिन फिल्म के लिए डेफिनेटली, क्योंकि पूरी टीम को बिलीव था और शाद सर ने बहुत मेहनत की. खुद संदीप बाजी हर रोज सेट पे थे, विक्रम बाजी सेट पे थे, तो कुछ ज़्यादा मुश्किल हुआ नहीं, क्योंकि ये लोग खुद देख रहे थे, इन्होंने हॉकी खेली है, अगर कहीं भी कुछ गलत होता था तो सेट पे ही बता देते थे, कुछ ज़्यादा ऐसे मेहनत करनी नहीं पड़ी. Ankita from Republic. First of all, congratulations. Amazing trailer and I got goosebumps, I must say. My question is to you, Diljit ji, center mein. Ji, kaise ho tusi? Main theek. So my question... Chalo, koi nahi. Okay. सबसे पहले आपका रिएक्शन क्या था, क्योंकि जैसे आपने पूरी स्क्रिप्ट पढ़ी और आपने कितने उतार चढ़ाव हैं उनकी लाइफ में वो जाने, आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या था आफ्टर रीडिंग द स्क्रिप्ट? द सेकंड क्वेश्चन इज कि कोई एक ऐसा टफ पार्ट जो आपको लगा हो, जो आपको करने में बहुत मुश्किल आई हो इस फिल्म के दौरान? जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी तो डेफिनेटली जैसे शाह सर ने मुझे बताया था थोड़ा पहले, तो बिलीव नहीं हुआ और मुझे लगा कि यार ये स्टोरी, पहले तो मैं स्नेहा मैम के पास गया, मैं कहा कोई भी फिल्म करा लो, फ्री में करा लो, हॉकी पे मत कराओ, बहुत मेहनत लगेगी और शायद मैं कर नहीं पाऊँगा, कोई और रोमांटिक या कोई ऐसा कुछ फिल्म करा लो. तो ये लोग बहुत कन्विंस थे, तो मैंने फिर स्टोरी पढ़ी सुनी, तो उसके बाद मुझे लगा कि मैं बहुत गलत डिसीजन लेता अगर ये फिल्म मैं नहीं करता फिल्म अपने करियर में. तो दूसरा आपका सवाल था कि मुझे क्या मुश्किल, अभी कुछ खास मुश्किल हुआ नहीं, क्योंकि शाद सर थे और बहुत ही प्यार से सारी टीम सोनी की बहुत प्यार से सबने शूट किया, तो मुझे ऐसा कोई मुश्किल तो कुछ नहीं लगा और मैं एंजॉय करता हूँ जब भी काम पे होता हूँ. संदीप जी, आपसे भी एक क्वेश्चन है. जैसा इन्होंने बताया, यू वर देयर ड्यूरिंग द शूट्स एंड ऑल, कोई ऐसा सीन या कोई ऐसा हो जिसमें आप यू नो इमोशनल हो गए हो किसी और को अपनी यू नो लाइफ की जर्नी दिखाते हुए, ऐसा कोई सीन हुआ? देखिए, जब भी मूवी शूट हो रही थी, ऑल द टाइम हम सेट पे रहते थे विक्रम पाजी और मैं, तो हमें एक ही चीज़ याद आता कि ये चीज़ दोबारा हो रही है, लेकिन कर दिलजीत पाजी रहे हैं, लेकिन वो सेम डिटो कॉपी दोबारा दोहरा रही है मेरी लाइफ में. तो वो मोमेंट्स मेरे जो आज से 10 साल पहले 2006 2004 की जो जर्नी है, वो जो एक हार्ड टाइम था, वो दोबारा सामने से मैं देख रहा हूँ, तो ऐसा महसूस होता. हम आपकी फिल्मों में देखते हैं आप ऐसे फाइट करती हैं और अपने अंदाज से लोगों को मार के गिरा देती हैं, तो इस फिल्म में भी आप ऐसा कुछ हमें देखने को मिलेगा या कुछ डिफरेंट होगा? एक बार मुझे हीरोइन बनना दो ना, मैं हीरोइन, मेरे को फॉर अ चेंज इस पिक्चर के अंदर, मैं बहुत ही हाँ स्पोर्ट्स पर्सन हूँ, तो जब ऑन फील्ड होंगी तो उस टाइम आप काफी अग्रेशन देखेंगे, बट इन लाइक ऑफ फील्ड लाइफ जो होगी वो हरप्रीत की बहुत एक कॉय शाय बहुत प्यारी सी हीरोइन जैसी लड़की होगी. प्लीज सुंदर सुंदर हीरोइन जैसी लड़की होगी, बहुत सुंदर. दिलजीत, आपका बॉलीवुड का सफर उत्तर पंजाब से शुरू हुआ था और या सेंटर स्ट्रेट है जी,
तो आपका बॉलीवुड का सफर उड़ता पंजाब से शुरू हुआ था और बहुत उमदा काम किया था आपने उसमें, लेकिन क्या आप कहेंगे कि सूरमा का जो सब्जेक्ट है और इसका जो प्लेटफॉर्म है, क्या ये वो फिल्म है जिससे जिससे आपको एक यूनिव एक पैन इंडिया ऑडियंस मिल सके, क्योंकि ये एक बहुत ही फैमिली फ्रेंडली और इंस्पायरिंग फिल्म भी लग रही है, तो क्या ये एक पैन इंडिया ऑडियंस वाली फिल्म होगी जिसमें आपको नो एक प्रॉपर वाइड स्प्रेड बॉलीवुड हीरो के रूप में देख सकेंगे हम लोग? पाजी, मैं जब काम करता हूँ सेट पे तो मैंने कभी ऐसा फील नहीं किया कि ये पंजाबी फिल्म है या बॉलीवुड फिल्म हिंदी फिल्म है, तो मैं अपना सिर्फ काम करता हूँ। अब ये कितने थिएटर्स में लगेगी, कहाँ कहाँ पहुँचेगी और कितने कितने लोग इसको देख पाएंगे वो पता नहीं। मैं तो खुश हो जाता हूँ जब सोशल मीडिया पे या कोई मुझे मैसेज करता है कि हमने आपकी फिल्म देखी है, कभी कोई मिलता है। अभी इस फिल्म की जर्नी कहाँ तक पहुँचेगी नहीं पता, लेकिन मुझे लगता है कि हम सबको ये फिल्म तो ज़रूर देखनी चाहिए संदीप बाजी के लिए, इतनी इंस्पायरिंग स्टोरी है। ऐसा नहीं कि आप सिर्फ स्पोर्ट्समैन हैं तभी ये फिल्म एंजॉय कर पाओगे। मुझे लगता है लाइफ में बहुत सारे ऐसे मोमेंट्स आते हैं जब हम डाउन हो जाते हैं और ऐसा लगता है कि ये शायद हमसे नहीं हो पाएगा काम, तो वो एक बहुत अच्छी और तगड़ी इंस्पिरेशन इस फिल्म से मिलने वाली है। सो आई होप सबको अच्छी लगेगी। दिलजीत जी, एक और क्वेश्चन था आपसे। आप अक्सर अपनी फिल्मों में गाने गुनगुनाते हैं, क्या आपने इस फिल्म में भी प्लेबैक किया है? थैंक गॉड, शाद सर का बहुत बहुत शुक्रिया। और मैंने एक शो किया था राइजिंग स्टार शंकर जी के साथ, और मैं जब भी साइड में बैठ के सुनता था गाने शंकर जी के, इतने कमाल के और इतने सुपर हिट गाने इन्होंने अपनी लाइफ में बनाए हैं, मैं कभी इमेजिन भी नहीं करता था कि मैं इनके म्यूजिक में कभी गा पाऊंगा। इस फिल्म के जरिए गुलजार साहब से मिलना बहुत बड़ी बात थी लाइफ में, शायद मेरी उतनी औकात नहीं कि मैं उनको कभी मिल पाऊँ लाइफ में, ना ही मेरा कोई इतना कनेक्शन है, तो उनकी रचना, लिखी हुई रचना को गाना और शंकर सर के म्यूजिक, शंकर ईशान लॉय के म्यूजिक में गाना, ये मेरे लिए बहुत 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 बड़ी बात है। ये इक्वल ऐसे बात है जैसे मैंने फिल्म की और वो गाना, मैंने एक गाना गाया इस फिल्म में, वो आप लोग जल्दी सुनेंगे। शायद मेरा आपसे सवाल है कि दिलजीत ने पहले इस फिल्म को मना भी किया था, तो आपके जहन में हमेशा से ये था कि किसी पंजाबी मुंडे को ही ये किरदार देना है, ये जहन में नहीं आया कि यहाँ के भी काफ़ी स्टार्स हैं, उनको जैसे फरहान अख्तर ने अपने आप को पूरी तरह से बदला था, तो ये जहन में था कि स्टार्स को नहीं लेना है, मतलब यहाँ के बॉलीवुड के स्टार्स? मेरे जहन में जिस दिन ये कहानी आई, जिस दिन मैंने कहानी सुनी, उस दिन से सिर्फ दिलजीत ही था और कोई दूसरा नहीं था, और ये नहीं मैंने मना करने दिया नहीं, इसलिए हम बैठे थे। हेलो, स्क्रीन पे जब अपने आप को आपने देखा, अंगद जी को देखा आपका किरदार करते हुए, तो आपको कैसा लगा, क्या लग रहा था कि वो बिल्कुल सही है, कैसे कर रहे हो? पाजी कह रहे हैं कि भाई साहब कमर होना चाहिए। मैं एज ए बड़ा भाई, संदीप ने हमेशा बोला है कि मुझे इतना बड़ा मान दिया कि मेरे बड़े भाई ने सब कुछ किया है, पर किया इसने है, पर इसकी जो विल पावर है, मैं मुझे नहीं लगता किसी में इतनी विल पावर हो कि जिस स्टेज पे मैंने उठाया इसको, और जहाँ पे अब मैं आप स्टोरी देखोगे आपको पता लग जाएगा कि इंसिडेंट जो हुआ है कि जिस दिन इसको डॉक्टर बोला था कि तुझे तू पैरालाइज हो जाएगा और ये रोया है और जो कुछ हुआ इसके साथ, उसके बाद मैंने कहा तेरे साथ मैं हूँ, और फादर थे, बोले हम दोनों हैं, तुझे खड़ा करेंगे जो मर्जी हो जाए, और आज खड़ा किया है। और बस this side there's a scene where there's a line goes abundant love, so have you experienced that, or it is has Shaad taken cinematic liberty? Dekhiye kuch cheeze jo hoti hai, jahan tak aapka jo english word tha mujhe samajh aaya, wo main english waise itni padhta nahi hu, अगर हिंदी में बता देंगे तो और अच्छा आसान आंसर दे। प्यार ने आपको छोड़ दिया? वो कुछ रीजन थे, अगर वो नहीं छोड़ते तो शायद संदीप सिंह दोबारा कमबैक नहीं कर पाता, और कुछ रीजन थे वो आपको मूवी देखकर पता चल जाएंगे, बट काफ़ी चीज़ें ऐसी थी कि गोल मुझे दिखने लग गया था कि मेरा रास्ता ही एक है, बाकी सब दिखावा है लाइफ में, अगर आप
कुछ अचीव करोगे तो बाकी चीजें कहते ना झक मार के मिलेंगी, तो अगर आप अचीव करोगे तो ये दोबारा आ सकती है, लेकिन अगर आप अचीव नहीं करोगे तो ये भी भाग जाएगी। हेलो दिलजीत जी, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि एक्टिंग में तो आप अपने जलवे दिखा ही चुके हैं, बट आपके म्यूजिक में भी काफी लोग आपके फैंस हैं, करोड़ों फैंस हैं। रिसेंटली आपका एक शो था बर्मिंघम में जो हाउसफुल हुआ, विच इज अ वेरी बिग अचीवमेंट, कैन यू टेल अस समथिंग अबाउट दैट? जी हाँ, जब भी बाहर शोज होते हैं तो सब सपोर्ट करते हैं म्यूजिक को, वो म्यूजिक की वजह से ही बर्मिंघम में मेरा लास्ट शो था और वो सेल आउट हुआ, अरेना बहुत अच्छा लगा। दिलजीत पाजी संदीप सिंह का और मुझे नहीं लगता कि इससे ऊपर कोई कर सकता है, झलक तो होनी चाहिए। विक्रम पाजी का कैमियो है, विक्रम पाजी कह रहे हैं, लेकिन दिलजीत पाजी, मैं कहूंगा कि दिलजीत पाजी से बढ़कर कोई और इस करेक्टर को नहीं कर सकता था, और इससे बड़ा मैं कहूंगा इससे ऊपर दुनिया में कोई नहीं है जो इस करेक्टर पाजी ने किया। और इनको एक इनकी सबसे बेस्ट पार्ट क्या है पाजी का, कि इनको एक बार समझाना पड़ता है, दूसरी बार की जरूरत नहीं पड़ती है, और उसको वो कॉपी पेस्ट कर देते हैं। तो मेरा सवाल आपसे यह है संदीप जी, कि अभी आपके लाइफ के ऊपर ये फिल्म बनी है और काफी इंस्पायरिंग लग रही है, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए तो आपके सीनियर्स और आपके कलीग्स में से आप कौन से दूसरे हॉकी प्लेयर्स के ऊपर भी फिल्म या बायोपिक देखना चाहेंगे? देखिए मैं दो करेक्टर का नाम, दो स्पोर्ट्स पर्सन का नाम ले सकता हूँ हॉकी में। सबसे पहले दादा ध्यानचंद जी, हम सब स्पोर्ट्स डे मनाते हैं उनके नाम पर, और दूसरा मैं कहूँगा कि धनराज पिल्ले, बिकॉज धनराज पिल्ले ने जो किया है हॉकी में अभी तक किसी ने वो नहीं किया है, और वो पूना से बिलोंग करते हैं और उन्होंने मेरे को बहुत सपोर्ट किया है जब मैं यंग था, तो दोनों को मैं कहूँगा दादा ध्यानचंद और धनराज पिल्ले। ओके, मेरा सवाल लास्ट क्वेश्चन है तो मैं ही पूछूंगा। तापसी, मेरा सवाल आपसे जबरदस्ती भाई, एक सेकंड, ये जबरदस्ती है मैडम, बहुत देर से माइक ढूंढ रहा था, अभी आके हाथ लगा रहे, मेहरबानी करें मुझे पूछने दें, आप मुझे पूछने दें, मैं फिर भी पूछूंगा। तापसी, मेरा सवाल आपसे है, इतनी बड़ी, इतना लार्जर देन लाइफ किरदार है संदीप जी का और दिलजीत उसको निभा रहे हैं, ऐसी फिल्म का हिस्सा बनने पे क्या आपको लगता है, क्योंकि किरदार इतना बड़ा है, शख्सियत इतनी बड़ी है, उसका स्ट्रगल इतना बड़ा है, आपको क्या ये कभी महसूस हुआ कि उस किरदार से, उस शख्सियत से आप जो निभा रहे हैं वो ओवरशैडो हो जाएगा? पहला सवाल। दूसरा, शाद को, शाद क्या जरूरत थी लव इंटरेस्ट दिखाने की, और क्या जरूरत वाकई में थी कि ये एक पहलू था संदीप की जिंदगी का जहां उन्हें किसी से मोहब्बत हुई, किसी से वो प्यार करते थे, या कमर्शियल एस्पेक्ट से कि जरूरी है कि एक हीरो है तो उसकी एक हीरोइन होना चाहिए, लव इंटरेस्ट होना चाहिए? प्लीज आंसर दिस। अच्छा, तो पहले तो मैं आंसर कर दूं, आप ये सवाल उस लड़की से पूछ रहे हैं जिसको सिर्फ 10 मिनट का स्क्रीन स्पेस मिला था बेबी में। मुझे पता है थिएटर से बाहर निकल के ऑडियंस मुझे याद रखेगी, दैट मच कॉन्फिडेंस आई नीड टू हैव ऑन माय सेल्फ। जी, एग्री, जब आप दो मिनट के लिए भी हो अपनी मौजूदगी दर्ज कराती, इसलिए मैंने पूछा। तो आपने क्या ये मेरे से पंचलाइन सुनने के लिए? यकीनन पंचलाइन ही तो मिल गई, नेक्स्ट स्टोरी में ही आपने कहा कि पिंक में 10 मिनट मैंने अपनी मौजूदगी दर्ज कराई, और यहाँ पे भी पिंक में नहीं 10 मिनट थे यार, बेबी में 10 मिनट, बेबी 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 का आपने जिक्र किया। हाँ, तो बस इसलिए, तो मेरे को हर बार हीरो होना जरूरी नहीं है यार, बाकी आगे और पिक्चरें आ रही है मेरी इस साल, वो देख लेना बच्चन साहब के साथ, वो तो अगले साल आएगी, बाकी जो सारे वो पूरी पूरी मैं पिक्चर में दिखूंगी, अभी इसके अंदर मुझे तो हीरोइन बनना था यार, प्लीज। सुंदर सुंदर। शाद साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? ये फिल्म एब्सोल्युटली ट्रू स्टोरी है, तो इसमें कोई कमर्शियल रीजन की वजह से ये किरदार नहीं डाला गया है, और उसकी जरूरत भी नहीं थी फिल्म, और बाकी आप जब फिल्म देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। आप कोई भी पूछ लो। Yes, please, one last question. See, Pragada, the question that I have for you is that when you decided to back this film as a producer,
I'm sure the journey wasn't easy, particularly because most people did not know what Sandeep Singh had been through, and probably a lot of people wouldn't even know if there was a player like that. I want to know from you how much of a struggle it was for you, A, to first find a studio that could partner with you, and then to zero in on an actor who could convincingly play the man sitting on your side. I'm glad that you came to this. I just want to say that yes, the journey would have been far more difficult if we didn't have Sony backing this project and having this much of faith. So like Sneha said, that she actually felt the guilt ki humne abhi tak kuch, abhi hame pata kyun nahi aise kisi ke bare mein. And I think Mr. N.P. Singh had the same reaction. And I think somewhere everybody felt ki ye kahin na kahin hamari ek duty banti hai to do justice to this man who has stood alone all this while, you know. So I think just to have that kind of backing, to have that kind of support, and then when Shaad came on board and he took over the whole project, the journey has only become easier and easier and easier. And with Diljit and Tapsee on board, and I could not have possibly asked for better people. I'm so, so thankful that we have you, Diljit and Tapsee. Thank you so much for being on this film. And baki sab ab aapke upar hai. But this is what we have, product of love and faith, and this is what it is. Hello. Thank you so much. Before you guys come up for a photo op.